अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों मैं हूँ अब्दुल रवानी। उम्मीद है आप सब खैर तो आफियत से होंगे। खुश रहो, मज़े करो, जहाँ भी हो। आजकल रिव्यू इस तरह करेंगे, ठीक है दोस्तों। ये है 223, इसका चेक कर ले। नया डिज़ाइन है, बिल्कुल खूबसूरत लुक लाइक चेक कर ले। इस पर मैं बात करता हूँ इस और वीडियो को लाइक करें ज़रूर। अच्छा दोस्तों, आप इसको किरनकोप भी कह सकते हैं और किरनकोप शेप में 223 223 बोर। पीछे लकड़ी वाला बट है। अच्छा, आगे ये ग्रिप बहुत खूबसूरत है, ठीक है, बिल्कुल स्मॉल साइज़ है। कहता हूँ कि दर्रा की मिसाल ये चाइना की है। बस आप कम पैसे देंगे तो उस हिसाब से आपको चीज़ बनेंगे, ज़्यादा पैसे देंगे तो गुड़ में शरबत में गुड़ ज़्यादा, गुड़ और चीनी में शरबत ज़्यादा डालो तो इतना वो मीठा होगा, ठीक है। ये देखिए करीब से, चेक कर ले, बहुत खूबसूरत है। अच्छा, सही है। ये देखिए, अगर आप मेरे प्यारे दोस्तों 223 को जब आप कन्वर्ट करेंगे मिलीमीटर में, 5.56 मिलीमीटर है, ठीक है दोस्तों। इकबाल मजीद 345 20 86 774, 2 मैगज़ीन, ये इसका मैगज़ीन। और मैं बोल्ट चेक कर देता हूँ, फिर मैं इस पर टेस्ट फायर करूँगा, ठीक। यहाँ से पकड़ो, ये 223 काट दो से। अच्छा, अच्छा दोस्तों, मैं एक जगह को टारगेट करता हूँ ना, इसकी क्यूरेसी भी चेक कर लेता हूँ। मेरा आवाज़ तो इसका वल्लाह तोप है, तोप। बहुत ख़तरनाक आवाज़ है, बहुत। मेरे को बिल्कुल वही जगह लगता है। ज़रबा करते हैं मणा। वाह वाह वाह, कमाल है यार। आवाज़ ऐसा है, आवाज़ ना, यकीन मानिए कि बस तोप है, तोप। बस इतने फायर काफ़ी है दोस्तों। कारतूस महंगे हैं मणा, पैसे भी कोई नहीं देते वल्लाह।